हाय गाइस, दिस इज सुनील। स्वागत है आप सभी का जेनरॉन टेक पर। आज की अनबॉक्सिंग बहुत खास है बिकॉज मैं लाया हूँ एक गेमिंग कीबोर्ड। कंपनी रेगर है, रैपिड गियर X70 इज मॉडल नंबर। और ये गेमिंग कीबोर्ड एक वायर्ड गेमिंग कीबोर्ड है और ये एक कॉम्बो सेट है जहाँ पे कीबोर्ड प्लस माउस दोनों आपको मिलेगा। चलिए खोलते हैं, जानते हैं किस तरह से ये नज़र आता है और इस बढ़िया से गेमिंग कीबोर्ड को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं वो देखते हैं। तो सबसे पहले बॉक्स खुल गया है। बॉक्स के अंदर आपको दो यूनिट मिलेगा, एक तो है माउस, ये देख सकते हैं अलग से बॉक्स है, और एक है कीबोर्ड। नाउ दिस इज़ द यूज़र मैनुअल जो रेगर के X70 का है। इसे आप रीड कर सकते हैं अच्छी तरह से, कैसे लाइट्स को ऑपरेट किया जाता है, ऑन ऑफ किया जाता है। नाउ दिस इज़ रेगर माउस। अब ये एक गेमिंग माउस है, डिज़ाइन से आपको पता चल गया होगा। LED लाइट्स जो है इसके अंदर आपको मिल जाती है। दिस इज़ द कीबोर्ड विथ RGB लाइट्स और बहुत ही शानदार ये नज़र आता है। एल्यूमिनियम बॉडी जो है वो आपको देखने मिल जाती है और इसका जो माउस है उसमें 4 चॉइस ऑफ एडजस्टेबल DPI जो है वो आपको दिया गया है। रेनबो लाइटिंग की अवेलेबिलिटी है कीबोर्ड के अंदर और एक बटन से आप लाइट्स को ऑफ और ऑन भी कर सकती है। कीबोर्ड बहुत ही शानदार है। इसकी प्राइस पॉइंट की बात करें किस प्राइस में मिलेगा, तो लगभग 1500 के आसपास इसे आप खरीद सकते हैं अमेज़ॉन से। वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने परचेस लिंक दिया है। दिस इज़ दी गेमिंग माउस विथ एन RGB लाइट। यहाँ पे जो है 4 चॉइस ऑफ एडजस्टेबल DPI ऑप्शन मिल जाता है, तो आप अपने माउस पॉइंटर के मूवमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं, कितना फास्ट कितना स्लो चाहिए। दो बटन्स जो है वो आपको दिए गए हैं और बैक और फ्रंट के लिए भी एक बटन जो है वो आपको मिल जाता है। दो बटन्स जो है वो आपको मिल जाती है। नाउ बहुत ही शानदार से ये माउस है, तो बाय करना चाहते हैं ज़रूर बाय कीजिए। अमेज़ॉन का परचेस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। बहुत ही खूबसूरत है, बजट फ्रेंडली माउस है जो है रेगर का रैपिड गियर X70। इट्स अ USB माउस और इसे आप लैपटॉप, डेस्कटॉप, मैक कंप्यूटर्स पर भी यूज़ कर पाएंगे। सो ज़रूर खरीदिएगा इस बढ़िया से कीबोर्ड माउस के सेट को। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा वीडियो के लिए, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को ताकि ऐसे वीडियोस आप हमेशा देखते रहें और ऑल नोटिफिकेशन क्लिक कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले किसी टेक वीडियो में।